वालेकुम, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक सईद ऑटोज। आज की न्यू वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। जो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है, ये देखें, ये मोटरसाइकिल चाइना मोटरसाइकिल है। ये भागती कम है और शोर बहुत ज़्यादा करती है। इसका जो प्रॉब्लम है, इसकी क्लच प्लेटें बिल्कुल डाउन हुई पड़ी हैं, तो इसलिए शोर बहुत ज़्यादा करती है, भागती काम है, इसकी दौड़ बिल्कुल भी नहीं है। आपको दिखाएंगे क्लच प्लेट को कैसे बाहर निकालते हैं, कैसे खोलते हैं। सबसे पहले इसकी किक खोल रहे हैं 10 के TNL की मदद से, और ये किक का बोल्ट बाहर खोल लिया। अब किक को बाहर निकालेंगे। अब इसको बाहर निकाल लिया। ये हेड वाले नाटे हैं सलेंसर के, और खोलिए सलेंसर का। पत्ती का नट खोल रहे हैं। ये नट खोल लिया एक्सल का, और अब ये सलेंसर बाहर निकाल लिया। रॉड के नट खोल रहे हैं 12 के पाने की मदद से। ये चारों बोल्ट खोल लिए हैं इसके। इसका पैदान भी खोल लिया। इसका आयल नट खोल रहे हैं। इसका आयल बाहर निकालेंगे। इसका आयल बाहर निकाल लिया। ये अब एलकी की मदद से ये गोल्ड अभी खोलेंगे इसकी, और ये एलकी वाले दोनों नट खोल लिए हैं। ये डब्बी है क्लच की, ये पिन है, और ये क्लच वरम बाहर निकाल लिया। इस कास की मदद से क्लच एडजस्टमेंट पत्ती खोल ली है, और ये खोल लिया क्लच एडजस्टमेंट पत्ती। ये 8 के TNL की मदद से साइड खोल रहे हैं, और ये दूसरा नट खोल लिया, और ये तीसरा है, ये चौथा। इसके 8 बोल्ट होते हैं साइड पीस वाले। अब इसको खोल रहे हैं सारे बोल्टों को, साइड पीस वाले। और साइड पीस वाले बोल्ट बाहर निकालेंगे। ये साइड पीस वाले बोल्ट हैं। अब इसकी आयल गेज बाहर खोल लिया, और साइड पीस बाहर निकालेंगे। और ये साइड पीस बाहर निकाल लिया, आप देख सकते हैं। ये इसकी क्लच गोली है, ये बाहर निकाल लिया। ये इसका क्लच वरम है, और इसके अंदर जो बुश होता है साइड पीस वाला, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये लचक है। बाज मेरे मैकेनिक भाई ये क्लच वरम न्यू नहीं डालते, वही क्लच वरम रिपेयरिंग कर देते हैं। आपने जब भी क्लच प्लेटें डलवानी है, क्लच वरम न्यू डालना है। आप देख सकते हैं ये क्राउन लिफान का न्यू क्लच वरम है। इसके अंदर जो लचक है, इधर बुश लगेगा। आपने जब भी क्लच प्लेटें डलवानी है, क्लच प्लेटें भी न्यू डलवानी है और क्लच वरम भी न्यू डालना है। इसके अंदर साइड पीस के अंदर क्लच बुश लाजमी लगवाना है, वरना क्लच प्लेटें काम नहीं कर रहेंगी, आपका खर्चा जाया जाएगा। ये साइड पीस का बुश खरादिया लगा कर देगा, 350 रुपये लेता है बुश का। आपने 350 रुपये लगवा कर पीस बुश लाजमी लगवाना है। आपको दिखाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब। और ये क्लच बैरिंग है, ये भी खत्म था, रू रू की आवाज देता था। ये क्लच कटोरे के अंदर थोड़ा सा कपड़ा लगा रहे हैं, और अब क्लच कटोरे के ये 4 मुआ पेच हैं, ये खोलने लगे हैं।
वो ढीले कर लिए हैं बिट की मदद से। अब चारों पेचकस की मदद से खोल रहे हैं। ये इसकी क्लच डब्बी है और ये 4 पेच हैं। ये क्लच कटोरे वाला लॉक होता है। लॉक पत्ती के लॉक बिल्कुल अंदर बैठे होते हैं। इसको पेचकस की मदद से बाहर हटा रहे हैं। ये छेने की मदद से लॉक को खोल रहे हैं। ये इसका लॉक था, ये खोल लिया। ये इसकी वार्शल है, ये लॉक था। अब ये क्लच कटोरा बाहर निकाल रहे हैं। ये बाहर निकाल लिया है। ये छोटी गरारी है। ये क्लच प्लेटें आपको दिखाएंगे किस तरह ख़त्म होती हैं। इसका क्लच बुश है और ये पुलर है क्लच प्लेट वाला। अब इसको टाइट करेंगे। अब इसको अच्छी तरह टाइट कर लिया है। क्लच प्लेटें नीचे बैठ गई हैं और ये इसका लॉक है। ये लॉक बाहर निकाल रहे हैं। ये लॉक बाहर निकाल लिया और इसकी ये प्रेशर प्लेट है। इसकी ख़राब होने की निशानी ये है, आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लाइन हो गई है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ख़त्म है। जिसकी क्लच प्लेटें बिल्कुल प्लेन हो जाएं तो वो ख़त्म हो जाती हैं। प्रेशर प्लेटें भी, ये प्रेशर प्लेट है, ये भी ख़त्म हुई पड़ी है और इसको आप बाहर निकाल रहे हैं क्लच कटोरे से। आप देख सकते हैं यह भी बिल्कुल ख़त्म हुई पड़ी है। इसी का भी वही प्रॉब्लम है, ये भी ख़त्म है। ये क्लच प्लेट है, अंदर 2 क्लच प्लेटें और 2 प्रेशर प्लेटें डलती हैं और ये दूसरी प्रेशर प्लेट निकाल रहे हैं। ये भी बिल्कुल ख़त्म है। प्रेशर प्लेट बिल्कुल देख सकते हैं ये बिल्कुल जल गई है, इसलिए इसके अंदर अब ताकत नहीं थी कि गाड़ी की ताकत बने। और ये क्लच प्लेट भी बिल्कुल ख़त्म है, आप देख सकते हैं। ये इसका क्लच वरम है और इसके अंदर जो बुश होता है साइड क्रीज वाला, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये लचक है। बाज़ मेरे मैकेनिक भाई ये क्लच वरम न्यू नहीं डालते, वही क्लच वरम रिपेयरिंग कर देते हैं। आपने जब भी क्लच प्लेटें डलवानी है क्लच वरम न्यू डालना है। आप देख सकते हैं ये क्राउन लिफान का न्यू क्लच वरम है। इसके अंदर जो लचक है इधर बुश लगेगा। आपने जब भी क्लच प्लेटें डलवानी है, क्लच प्लेटें भी न्यू डलवानी है और क्लच वरम भी न्यू डालना है। इसके अंदर साइड पीस के अंदर क्लच पुश लाजमी लगवाना है, वरना क्लच प्लेटें काम नहीं कर रहेंगी, आपका खर्चा ज़ाया जाएगा। ये साइड पीस का बुश खरादिया लगा कर देगा, 350 रुपये लेता है बुश का। आपने पीस बुश लाजमी लगवाना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब